तो ये है भाई अपना गोवो 900। और काफ़ी भाई कह रहे थे कि इसकी बेस चेक करेंगे, डीजे रिमिक्स सॉन्ग्स चेक करेंगे, तो अपने सॉन्ग्स कमेंट करो भाई। और मैं वो सारे सॉन्ग्स टेस्ट करने वाला हूँ। और जाके परचेज़ कर लो भाई, इतने सस्ते में मिल रहा है, सेल चल रही है। और काफ़ी हैवी हो जाती है इसकी बेस, तो मैं इसके अदर ऑप्शंस भी दूंगा। जिन भाइयों के पास छोटे रूम्स हैं तो उनके लिए भी मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ, तो उसको भी देखते रहना और सब्सक्राइब कर लो गाइस। Welcome everybody. This is the DJ Anil Nishad from Moana. सभी टेस्ट बहुत ही अच्छे तरीके से चेक हो चुका है। अब आप इस संगीत का आनंद लें। धन्यवाद।